चॉकलेट कौन खाएगा? हम खाएंगे, लाओ लाओ जल्दी लाओ। उल्लू बनाया, बड़ा मजा आया। साले अब तू बोल, चटनी खाएगा? हाँ हाँ खाएंगे। ले खा ले, आए? एकदम गर्मा गर्म है। लो बाबू पाव रोटी खाओ। ए बाबू खाओ ना पाव रोटी, चलो हम खिला देते हैं। ए हटाओ इसको, हमको नहीं खाना कोनो आव रोटी पाव रोटी। काहेला रे? मम्मी बोलती है कि किसी अनजान आदमी से खाने पीने का सामान नहीं लेना चाहिए। अब हटाओ इसको। अरे हम इसमें कुछ नहीं मिलाए हैं छोटू, ये एकदम फ्रेश है। लो बड़का वाला ट्राई करके देखो, मजा आ जाएगा। साला पाव रोटी देख के तो जीभ से पानी टपकता है, लेकिन क्या करे, मम्मी ने मना किया है। अरे खाओ ना यार, कुछ नहीं होगा। साला रे मुंडी पर से पाव रोटी हटा।